Ganesha, Tree Ganesha. Saving environment is an indirect worshipping of Lord Ganesha, who includes the whole nature in him. तो अगर आप प्रकृति को ध्यान में रखते हुए गणेश भगवान की पूजा करते हैं तो वो सही मायने में पूजा कहलाएगी। By the way, do you know the man behind this beautiful and innovative concept called Tree Ganesha? जानने के लिए सुनते रहिए द टेस्ट ऑफ इंडिया पॉडकास्ट। द टेस्ट ऑफ इंडिया पॉडकास्ट, जिसका सार विभिन्नता में एकता है, जहां भारत की सांस्कृतिक विभिन्नता को हम स्वादिष्ट व्यंजनों के माध्यम से एक सूत्र में बांधेंगे। इस कुकरी शो से अब आप बिना कंप्यूटर या बिना किताब छुए फोन के माध्यम से अपने ही किचन में इन स्वादिष्ट रेसिपीज को सुनते हुए बना सकते हैं। इन रेसिपीज को आप हमारे वेबसाइट thetasteofindia.com पर भी पढ़ सकते हैं। नमस्कार, मैं हूँ पूजा। और मैं हूँ दिलीप। और आप हमें सुन रहे हैं द टेस्ट ऑफ इंडिया पॉडकास्ट पर। तो दोस्तों, हम बताने वाले थे कि वो कौन है जिसने ट्री गणेशा वाले कॉन्सेप्ट की शुरुआत की थी। बिफोर वी डू दैट, आई जस्ट वांटेड टू गिव यू अ शॉर्ट सिनॉप्सिस ऑफ व्हाट दिस एंटायर कॉन्सेप्ट इज। यू नो, इन गणेश चतुर्थी व्हाट वी नॉर्मली डू इज वी ब्रिंग होम गणेशा एंड आफ्टर द पूजा वी डू अ विसर्जन ऑफ गणेशा। एंड द एंटायर कॉन्सेप्ट ऑफ विसर्जन इज अबाउट गिविंग बैक टू द नेचर। So when we go and immerse the Ganesha idols into the water bodies, what we are indirectly doing is giving back all of what is there in the Ganesha idol back to the nature. But over a period of time, what had happened is we had started using a lot of these plaster of Paris Ganeshas with a lot of toxic paints on it, and this was ruining all the water bodies around. So there was this amazing man from Mumbai who came up with this innovative concept called as Tree Ganesha. What is Tree Ganesha? Tree Ganesha is basically a simple Ganesha made out of clay with seeds embedded in it. And the concept of immersion or the visarjan of this Ganesh Murti was very simple. All that you had to do was place the Ganesha in a pot and water it, and it will turn into normal mud, earth, clay, or whatever you can call it. And there will be seeds that will sprout out of it. So you are giving the earth back to earth and also planting a tree. Who is this person who came up with this innovative idea of Tree Ganesha? His name is Dattatri Kotur from Mumbai. And he had a very simple concept. What he says is every end is a new beginning. And that is exactly what Tree Ganesha stands for. When the Ganesha is done with a visarjan, there is a new beginning, which is a new tree that germinates out of that same mud. जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जब आप ट्री गणेशा घर पर लाते हैं और पूजा करते हैं तो ये हमारी नेचर को रिटर्न गिफ्ट प्लांट के तौर पर देते हैं। तो अगले साल आप भी अपने घर ट्री गणेशा लाएं और प्रकृति के लिए अपना योगदान दें, क्योंकि ये ट्री गणेशा बनाई जाती है लाल मिट्टी, ऑर्गेनिक खाद, नेचुरल कलर और बीज से, जो कि प्रकृति के लिए बिल्कुल भी नुकसानदायक नहीं होती। So always celebrate गणेश चतुर्थी by bringing home an eco-friendly Ganesha. Now there are a lot of names that we can give it. We can call it Tree Ganesha. There are some others who call it Seed Ganesha. Then there is Plant Ganesha. So whatever is the name, it's an eco-friendly Ganesha. So bring home an eco-friendly Ganesha and give rebirth to nature. And together, let's work for a better and a cleaner planet for our children. So on that note, let us get on to today's recipe, which is a Ganesh Chaturthi special. So what are we making, Pooja? दिलीप, आज हम बनाने जा रहे हैं मोदक, जो कि सब लोगों को पता है कि मोदक गणेश भगवान को कितनी ज्यादा पसंद है। That is right. गणेश चतुर्थी और गणेशा पूजा is incomplete without मोदक। Exactly. So let's quickly look at the ingredients for this recipe. तो दोस्तों, आइए देखते हैं कि इस रेसिपी को बनाते कैसे हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे कोकोनट का मिक्सचर, जिसे हम पूरन कहते हैं। तो उसे बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे 2 कप कोकोनट, जिसे हम अच्छे ग्रेट कर लेंगे। 1 कप जो है गुड़ लेंगे, वो ग्रेट किया हुआ या फिर पाउडर।
एक टीस्पून जो है हमें इलायची पाउडर चाहिए होगा, एक टीस्पून घी जो कि ऑप्शनल है। उसके अलावे हमें आउटर कवर के लिए चाहिए होगा एक कप राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा, एक कप तकरीबन पानी, एक पिंच सॉल्ट जो कि ऑप्शनल है क्योंकि कुछ लोग जो है प्रसाद चढ़ाने के लिए जो मोदक बनाते हैं उसमें नमक का इस्तेमाल नहीं करते पर कुछ लोग करते हैं तो इसलिए ये ऑप्शनल है। एक टीस्पून घी और उसके अलावा एक टीस्पून घी हमें और चाहिए होगा जिससे जो कि ग्रीस करने के लिए। सो द इंग्रेडिएंट्स फॉर द रेसिपी वी आर गोइंग टू डिस्कस इट इन टू डिफरेंट पार्ट्स। द फर्स्ट वन इज फॉर द फिलिंग ऑफ द मोदक रेसिपी व्हिच इज आल्सो कॉल्ड एज पूरन। For that, we'll need 2 cups coconut grated, 1 cup jaggery powdered or grated, 1 teaspoon cardamom powder, and 1 teaspoon ghee, which is optional. For the outer cover, we will need 1 cup rice flour, 1 cup water, a pinch of salt, which is again optional, because a lot of people don't prefer using salt if the modak is to be used in puja. So it's entirely up to you. We'll need 1 teaspoon of ghee and another teaspoon of ghee for greasing. और दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़ें मैं आपको बताना चाहूंगी कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हमने 2 कप कोकोनट लिया है ग्रेट किया हुआ पूरन बनाने के लिए, पर जनरली जो है लोग 1 कप अगर राइस फ्लावर लेते हैं तो उसके साथ 1 कप कोकोनट ही लेते हैं ग्रेट किया हुआ। पर क्योंकि आपको तो पता चल ही गया हुआ अब तक कि मैं कोई भी चीज़ अगर स्टफ करके बनाती हूँ तो मेरी आदत है कि मैं उसे अच्छे से स्टफ करती हूँ, क्योंकि जब तक अच्छे से स्टफ ना हो तब तक मुझे वो चीज़ पसंद नहीं आता। तो ये बिल्कुल आपकी मर्जी है, आप चाहे तो इसको क्वांटिटी को रिड्यूस करके 1 कप कोकोनट भी ले सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आप स्टफिंग बिल्कुल थोड़े थोड़े करेंगे, पर मुझे थोड़ा ज्यादा स्टफ किया हुआ पसंद आता है तो इसलिए मैंने यहाँ पर 2 कप कोकोनट लिया है। तो फिर चलते हैं देखते हैं कि इस रेसिपी को बनाते कैसे हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में घी लेंगे, उसे हमें बहुत ज्यादा गर्म नहीं करना है। घी डालते ही आप इसमें डालेंगे कोकोनट और गुड़ और उसके बाद हम इसे सॉटे करेंगे इस तरीके से ताकि अच्छे से ब्लेंड हो जाए दोनों चीज़ें। और तब तक हम इसे सॉटे करेंगे जब तक कि हम देखेंगे कि वो जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा थिक हो ना हो गया हो। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद बस आपको गैस स्विच ऑफ कर देना है और इस मिक्सचर को ठंडा होने देना है। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू मेक पूरन। फॉर दैट हीट अ पैन एंड ऐड घी टू इट, देन ऐड the jaggery and the coconut to it and saute until both of these blend really well and the mixture turns slightly thick. Then add cardamom powder and mix it well. Then switch off the gas and let it cool down. तो फिर आइए बनाते हैं अब dough. Dough बनाने के लिए हमें 1 कप पानी को बिल्कुल अच्छे से boil करना है और उसमें हम डालेंगे घी और नमक। अगर आपको नमक use नहीं करना है तो आप उसे छोड़ सकते हैं और उसे एक बार पानी को हिला देना है, मिक्स कर देना है। उसके बाद हम गैस को बंद करेंगे और उसमें राइस फ्लावर डालेंगे और एक बार मिक्स कर लेंगे और बस इस मिक्सचर को हम तकरीबन 4 से 5 मिनट तक ढकेंगे। और जब आप देखेंगे कि थोड़ा सा मिक्सचर जो है ठंडा हो गया है तो उसे एक क्लीन प्लेट में ट्रांसफ़र करें और 1 से 2 टीस्पून घी डालकर इस आटे को अच्छे से स्मूथ होने तक गूंदेंगे और गूंथते ही इसे कवर करके रख देंगे। आप चाहे तो इस टाइम पे आप एक काम कर सकते हैं कि इक्वल साइज के लेमन साइज के बॉल्स बनाकर रख सकते हैं और बॉल्स बनाने के बाद प्लेट को फिर से कवर करके रख देना है जिसमें आपने बॉल्स रखे हैं। सो नाउ वी विल मेक द डो। फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रिंग 1 कप ऑफ वाटर टू बॉइल, देन ऐड घी एंड सॉल्ट एंड मिक्स इट रियली वेल। सॉल्ट इज एन ऑप्शनल इंग्रेडिएंट, सो इफ यू डोंट वांट टू ऐड सॉल्ट जस्ट ऐड घी and mix it well. Then turn off the flame. Add rice flour and mix really well. Then cover and let it rest for about 4 to 5 minutes or until the temperature comes down a bit. Then transfer the dough to a clean plate. Add 1 to 2 teaspoon ghee and knead to a smooth dough and keep it covered. Now at this point if you wish to make balls out of this dough, you can do that, make lemon sized equal size balls and then keep it covered, but that's entirely your choice. But once you've done that, ensure that you're keeping the mixture covered. तो फिर चलते हैं और बनाते हैं मोदक। इसे स्टफ करेंगे और हम बनाएंगे।
सबसे पहले हमने जो मिक्सचर बनाकर तैयार किया है उसकी छोटी पिट्ठियां बना लेंगे मोदक के अंदर भरने के लिए। उसके बाद हाथ को घी से चिकना करें और आटे से जो बॉल बनाकर रखा है वो हथेली पर रखें और फिर दूसरे हाथ के अंगूठे और उंगलियों से उसे किनारे पतला करते हुए बड़ा कीजिए। उंगलियों से थोड़ा गड्ढा करें और उसमें जो हमने पिट्ठी बनाकर रखी हुई है वो बीच में रखें। अंगूठे और उंगलियों की सहायता से ऊपर की तरफ चोटी का आकार देते हुए बंद कर दीजिए। सारे मोदक को हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। उसके बाद इडली बनाने वाले बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। जब पानी गर्म हो जाए तब इडली प्लेट में घी लगाकर थोड़ा चिकना कर लें और सारे मोदक को प्लेट में रखकर इडली के बर्तन को कवर कर दें और इसे हम मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक भाप में पकने देंगे। और जब आप देखेंगे कि मोदक स्टीम में पककर चमकदार लग रही है तो समझिए कि हमारा मोदक तैयार है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इडली स्टैंड यूज़ किया हुआ है, इडली वाला बर्तन यूज़ किया हुआ है। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप वो बर्तन यूज़ कर सकते हैं, पर जिनके पास स्टीमर नहीं है वो इडली वाला जो बर्तन है जिसमें आप इडली बनाते हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। सो ऑन टू मेकिंग द मोदक नाउ। डिवाइड द फिलिंग इनटू इक्वल 1 टेबलस्पून मेजर्स एंड फॉर्म नीट बॉल्स आउट ऑफ इट एंड सेट इट असाइड। देन टेक अ लेमन साइज्ड बॉल ऑफ द राइस फ्लोर डो एंड फ्लैटन द डो। देन यूजिंग योर फिंगर्स एंड द थंब मेक स्मॉल कप्स आउट ऑफ द डो। Now keep one ball of the sweet mixture that we just made into the center and bring the edges to the top and seal it. Make sure that the top is slightly pointy. It looks like a peak. Then repeat the same with the rest of the dough. Grease the steamer with some ghee and place all the prepared modak on the steamer. Then close the lid and steam for 10 to 12 minutes or till the outer cover starts to look shiny. Then once it is cooked, remove and let it cool down and serve. At this point where we discussed using a steamer, if you don't have a steamer, you can even use an idli cooker for making these modaks. और दोस्तों इस रेसिपी को सर्व करने के लिए जनरली लोग घी इसके ऊपर डालकर सर्व करते हैं, पर मैं जनरली घी डालकर सर्व नहीं करती। इसीलिए मैंने उस चीज़ के बदले में हमने क्या किया यहाँ पर कि घी जो है हमने स्टार्टिंग में ही डाला है पूरन बनाने के वक्त, ताकि आपको अगर घी का फ्लेवर पसंद है तो वो घी का फ्लेवर इस मोदक में आएगा। पर यहाँ पर आप घी स्किप कर सकते हैं चाहे तो, अगर आपको घी का फ्लेवर पसंद नहीं है तो। That's a good point. So, is that it for today's recipe, Pooja? That's it, Dilip. So, we hope you enjoyed this recipe and the next Ganesh Chaturthi you will make modak at home and also celebrate Ganesh Chaturthi in an eco-friendly manner. So, that's it for this week's episode. We will come back again the next week with another tasty recipe. Until then, please do visit thetasteofindia.com for the show notes and a printable recipe card. We are there on almost all podcasting platforms: Audioboom, Hubhopper, Stitcher Radio, Apple Podcasts, Saavn. So whatever is the platform that you like, you will be able to listen to the Taste of India podcasts there. Do take some time out and give us a genuine rating and review on Apple Podcasts, because that helps in the overall ranking of the show. That is it from the two of us today. We'll come back again the next week with another tasty recipe. Until then, keep listening to the Taste of India podcast and you all have a wonderful week ahead. This is goodbye from Dilip. And goodbye from Pooja.